हेलो गाइस, अब हम आपको ले जाते हैं जाम गेट। महू से 30 किलोमीटर की दूरी पर है जाम गेट। बने रहिए हमारे साथ। आप देख सकते हैं साइड में खाई है। और ये पूरा जंगल है जाम गेट का। रास्ते भी थोड़े खराब हैं। चारों तरफ हरियाली हरियाली है, पहाड़ है। ये वाटर क्रॉसिंग छोटी सी, क्या बात है। अपने स्प्लेंडर की तो बात ही अलग है। बस थोड़ी दूरी पे है जाम गेट, हम आपको दिखाते हैं। बने रहिए हमारे साथ गाइस। बस हम रोड के नज़दीक आ चुके हैं। बस ही हम ये रोड पे आ गए हैं। अब बस कुछ ही किलोमीटर, 1 किलोमीटर की दूरी पर है जाम गेट। आप देख सकते हैं ऊपर शिव जी का टेम्पल है। चारों तरफ हरियाली हरियाली और हमारी स्प्लेंडर। आज हम पूरा घाट नीचे उतर के आपको दिखाएंगे, घाट के नीचे का नज़ारा। और ये ऊपर का नज़ारा आप देखिए जाम गेट का। पूरा फॉग ही फॉग है साइड में। राइट हैंड साइड आप व्यू देख सकते हैं। ये जाम गेट बस आने ही वाला है गाइस। साइड में भुट्टा की दुकानें हैं, कॉर्न। ये देखिए जाम गेट आपको दिखाई दे रहा होगा। बस हम जाम गेट के अंदर एंटर करने वाले हैं। ये जाम गेट के अंदर हम एंटर कर चुके हैं। हम नीचे अपन घाट उतरेंगे। चार किलोमीटर का लंबा घाट है ये। देख सकते हैं यहाँ का व्यू कितना ही प्यारा है। ये हमारी स्प्लेंडर घाट उतरते हुए। वीडियो पसंद आए तो गाइस एक लाइक कीजिए। देखिए चारों तरफ क्या नज़ारा है, क्या बात है, क्या बात है। एक नंबर नज़ारा। और हमारी स्प्लेंडर बाइक नीचे उतर रही है। ये देखिए व्यू। आप व्यू का मज़ा लीजिए। पूरा उत्तराखंड जैसा व्यू है यहाँ का। बहुत ही संभल के उतरना पड़ता है यहाँ से। क्या बात है, क्या बात है, क्या नज़ारे हैं, क्या नज़ारे हैं। नज़ारे तो बस अब देखिए आप, बहुत ही शानदार नज़ारे हैं। अभी आप देखिए यहाँ पे बंदर भी आएंगे। बहुत ही गज़ब नज़ारे हैं, बहुत ही गज़ब नज़ारे हैं। बस हम नीचे उतरने ही वाले हैं गाइस। आप देख सकते हैं पहाड़। ये देखिए, जय श्री राम।
जय श्री राम। बस हम घाट उतरने ही वाले हैं। बस आप नज़ारे देखिए, ये देखिए पूरा पहाड़ ग्रीन कलर का। बारिश हो जाती तो गाइस और मज़ा आता है यहाँ पे। इतना खूबसूरत नज़ारा है। ये देखिए हम पूरा उतर रहे हैं नीचे। बहुत ही शानदार नज़ारे हैं। आप कमेंट करके बताइए स्प्लेंडर से मोटो व्लॉगिंग आपको कैसी लगती है। आगे और अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये और नीचे जा रहे हैं हम।